Good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. So Good afternoon, sir. we Afternoon, sir. Good afternoon, everyone. So आज जो हम डील करेंगे, जैसे आप लोगों को पता ही है, सोशल डेमोग्राफी को हम पढ़ रहे हैं और उसमें नेचर ऑफ डेमोग्राफी आज हम देखने की कोशिश करेंगे। उसके ऊपर हमारा इंटरेक्शन रहेगा। सो अभी तक का जो हमने पढ़ा उससे हमें बिल्कुल ये क्लियर हो चुका होगा या हुआ है कि डेमोग्राफी जो है इट्स ए साइंस ऑफ पीपल, कैलकुलेटिंग पीपल, काउंटिंग पीपल एंड क्वांटिटेटिवली, क्वांटिटी में संख्यात्मक statistical and mathematical description of population or people, that is known as demography. So इसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे आज कि इसका नेचर क्या है। रादर बहुत कम शब्दों में हम कह सकते हैं कि नेचर की जब हम बात करते हैं तो उसमें सिंपल शब्दों में ये होता है कि इज इट ए साइंस और नॉट, क्या ये विज्ञान है या नहीं है। तो विज्ञान क्या होता है, वैज्ञानिक मेथड क्या होते हैं, उसको हम फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ वो मैं रिपीट नहीं करूंगा। हम यहाँ सीधा आएंगे कि डेमोग्राफी का नेचर क्या है, कि क्या ये सोशल डेमोग्राफी क्या ये साइंस की कैटेगरी में आती है या नहीं, सिर्फ हम उस पर बात करने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम ओवरऑल देखने की कोशिश करें तो जो डेमोग्राफी है दैट एम्स टू प्रोवाइड सम इंफॉर्मेशन ऑन द बेसिस ऑफ 4 बेसिक ऑब्जेक्टिव्स। तो जो 4 बेसिक इसके ऑब्जेक्टिव हैं वो क्या हैं, सबसे पहले वो देखने की 1 मिनट में कोशिश करते हैं, उसके बाद वी विल प्रोसीड फर्दर। तो 4 बेसिक ऑब्जेक्टिव को हम देखने की कोशिश करें तो सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव है, इसका पहला ऑब्जेक्टिव है टू जस्ट गेन नॉलेज अबाउट साइज, ऑर्गेनाइजेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डेटा इन फील्ड ऑफ पॉपुलेशन स्टडीज। उसमें इकट्ठा भी करना है डेटा को, ऑर्गेनाइज भी करना है और डिस्ट्रीब्यूट भी करना है, डिस्ट्रीब्यूशन का सारा वो इसमें रहेगा। सेकंड जो है इसका जो नेचर का जो सेकंड जो ऑब्जेक्टिव है दैट इज टू जस्ट डिस्क्राइब पास्ट एवोल्यूशन ऑफ पॉपुलेशन। पास्ट एवोल्यूशन के मतलब जो पहले की जो जनसंख्या थी वो एवोल्यूशनरी बेस पे उसको हम कैसे लेते हैं और वो सारा डिफरेंट फील्ड्स में वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होती है, वो उसके ऊपर ध्यान रहेगा। तीसरा जो रहेगा दैट इज जस्ट टू इंक्वायर द ट्रेंड्स ऑफ पॉपुलेशन। अब ट्रेंड्स क्या है, पॉपुलेशन किस दिशा में जा रही है और उसकी क्या दशा आगे समय में समाज की क्या होने वाली है, उसका सबका अध्ययन किया जाता है और खास करके पर्टिकुलर फोकसिंग ऑन सोसाइटी, सोशल डेमोग्राफी। सो उसमें साथ में एक और जो अंतिम जिसका उद्देश्य है दैट इज टू जस्ट प्रेडिक्ट फ्यूचर डेमोग्राफिक एवोल्यूशन या डेमोग्राफिक ट्रेंड्स, कि इसके बेस पे आगे फ्यूचर में क्या होने वाला है। तो ये 4 मुख्य इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं जिसको लेकर के इसका जो नेचर है उसको डिफाइन किया जा सकता है। तो इन चारों पॉइंट्स के आधार पे अगर हम देखने की कोशिश करें तो हमें निम्नलिखित कुछ एक बिंदु मिलते हैं, कुछ एक पॉइंट्स हैं जिसके आधार पे हम इसके नेचर को डिस्क्राइब कर सकते हैं, समझा सकते हैं, समझ सकते हैं। सो इसको देखने की कोशिश करें तो सबसे पहला जो इसका नेचर है, it is systematic and scientific in nature. Demography is systematic and scientific in nature is the first one. इसमें जो सोशल बिहेवियरल साइंसेस हैं, बिहेवियरल साइंसेस खास करके उसमें बायोलॉजिकल बेस को लिए हुए ये जो सोशल डेमोग्राफी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो एक ग्रैंड यूनिफाइंग थ्योरी के रूप में ये स्थापित होता है और जिसमें ग्रैंड यूनिफाइंग थ्योरी में फर्टिलिटी, मोर्टिलिटी, माइग्रेशन का सिस्टमेटिक अध्ययन किया जाता है इसमें, और उसमें अध्ययन करने के साथ साथ क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों तरह से रादर नंबर आंकड़े भी एकत्रित करते हैं और साथ में उन आंकड़ों को डिस्क्राइब भी करते हैं इन सोशल एंथ्रोपोलॉजी, सोशल डेमोग्राफी। तो ये एक सिस्टमेटिक और साइंटिफिक स्टडी है। इसमें साइंस की सारी टेक्निक, साइंटिफिक मेथड की सारी टेक्निक्स इसमें यूज में लाई जाते हैं और सिस्टमेटिकली हर इवेंट को जो है वो से स्टडी किया जाता है। सेकेंड वन इज एक्यूरेट डिसिप्लिन। पहले भी हम बात कर चुके हैं, एक्यूरेट की नंबर में लिखा जाता है, एग्जैक्ट नंबर होगा, जैसे 1 2 4 5, 1 1.5 नहीं हो सकता, 1.25 नहीं हो सकता, 1.25 नहीं हो सकता, ये एक्यूरेट हमेशा लिखा जाता है। तो इसलिए एक्यूरेट होने की वजह से जो फिलिप हॉजर हैं, जो 20वीं शताब्दी के बहुत बड़े एक समाजशास्त्री हुए हैं, उन्होंने ये कहा था कि
सोशोलॉजिस्ट जो है वो किस चीज की प्रेडिक्शन कर सकता है, रादर उसमें 19-21 हो सकता है, परंतु डेमोग्राफी में 19-21 नहीं होता है, 19 का 19 ही होता है और 21 का 21 ही होता है। और क्योंकि जो डेटा लिखा जाएगा वो क्वांटिटेटिव फॉर्म में रहता है, स्टैटिस्टिकली एंड मैथमेटिकली उसको स्टडी करने की कोशिश जो वो की जाती है। तो सिर्फ कहने का मतलब क्या है कि ये जो ऑर्डर ऑफ नेचर है, एक्यूरेट ऑर्डर ऑफ नेचर के अकॉर्डिंगली ये सारा का सारा चलता है, इसलिए ये इसे एक्यूरेट डिसिप्लिन जो कहा जाता है। नंबर 3 है फोकस ऑन चेंजिंग एस्पेक्ट ऑफ पॉपुलेशन। बदलता हुआ स्वरूप जो पॉपुलेशन का है उसके ऊपर इसका ध्यान रहता है। और उसमें जैसे हम अगर बात करें कि आज से 50 साल पहले या जो चौथी सेंसस थी, पांचवी सेंसस थी, उस सेंसस में क्या था, तो वी डू हैव दैट डाटा, परंतु दैट डाटा इज ऑलवेज चेंजिंग। जो पिछले 2001 की जनसंख्या में था वो 2011 में नहीं था। जो जो 2011 में है 2021 वाली आने वाली है, तो जो 2021 में नहीं होगा। तो कहने का तात्पर्य क्या है, कहने का मतलब क्या है, इट ऑलवेज फोकस ऑन चेंजिंग एस्पेक्ट ऑफ पॉपुलेशन। ये बदलता हुआ जो स्वरूप है उसके ऊपर पूरी तरह से ध्यान देता है। एंड वी माइट हैव डेटा ऑफ सेकेंड सेंचुरी, थर्ड सेंचुरी, परंतु उस समय से लेकर आज तक ये बदलते हुए स्वरूप का भी अध्ययन साथ में करता है। आज से 500 साल पहले क्या था, 5000 साल पहले का था, वो सारा का सारा जब से सेंसस स्टार्ट हुई है सारी चीजों को, जैसे हमने पहले बात की थी, फ्रॉम कैलकुलेटिंग ऑफ नंबर्स टू जो डेमोग्राफी की हमने बात की थी उसमें इन सबका जिक्र हमने किया था। और नंबर अगला जो है दैट इज इंटरेस्टेड इन एग्रीगेट लेवल, नॉट एट इंडिविजुअल लेवल। एग्रीगेट मैंने एक सामूहिक लेवल पे, बड़े लेवल पर इसकी बात की जाती है, ना कि व्यक्तिगत लेवल पे इसे नहीं स्टडी किया जाता है इसे। अगर यूके की हम बात करें, यूएस की बात करें, जहां से सेंसस स्टार्ट हुई थी, तो उसमें 1790 में जो था वो यूएस में स्टार्ट हुआ था, और 1801 में यूके में पहली बार स्टार्ट हुआ था। तो उस समय से लेकर आज तक जो है उसे जॉन ग्राउंड करके एक पहला व्यक्ति था जिन्होंने फर्स्ट लाइफ टेबल ऑफ फॉर पॉपुलेशन एस्टेब्लिश किया था, उसको उसको पब्लिश भी किया था। और उसी का प्रयोग करके क्योंकि ये जो था ये टेबल जो था ये लंदन में 1662 में प्रकाशित हुआ था। तो इस टेबल का प्रयोग करके यूके और यूएस ने अपनी सेंसस जो थे वो स्टार्ट की थी। परंतु आज के टाइम में देखें, पर उस टेबल का भी एकमात्र ध्यान था एग्रीगेट की स्टडी करना, पूरे समाज का अध्ययन करना, इंडिविजुअल लेवल पे नहीं। परंतु जो डेटा कलेक्ट होता है वो इंडिविजुअल लेवल का ही होता है। तो आज के डेट में देखें तो ये जो सारा डेटा प्रिक्योरमेंट है वो आज की डेट में इंडिविजुअल लेवल पे होता है और बाद में वो कंपाइल किया जाता है। तो इस तरह से हालांकि इंडिविजुअल लेवल पे इंटरेस्टेड नहीं होते, परंतु फिर भी डेटा हमारे पास इसका इंडिविजुअल लेवल का भी रहता है। देन उसके बाद जो अगला जो पॉइंट है दैट इज फॉर्मल स्टडी ऑफ पॉपुलेशन है। ये फॉर्मल स्टडी मैंने एक औपचारिक अध्ययन किया जाता है इसमें स्टडी उसका पॉपुलेशन का। ये इनफॉर्मल नहीं है। फॉर्मल मैंने जिसकी कुछ शक्ल होती है एकेडमिक डिसिप्लिन के रूप में, इसे स्टैटिस्टिकल एंड मैथमेटिकली पॉपुलेशन का अध्ययन इसमें किया जाता है। तो इसको अगर देखने की हम कोशिश करें, फॉर्मल स्टडी के रूप में देखने की कोशिश करें, तो माइक्रो लेवल पर भी और मैक्रो लेवल पर भी, दोनों लेवल पर, माइक्रो मैंने सूक्ष्म लेवल और मैक्रो मैंने विस्तृत लेवल पर भी इसका अध्ययन जो वो किया जाता है। और फॉर्मल स्टडी होने के कारण इसमें इकोनॉमी, सोसाइटी एंड कल्चर, इकोनॉमी स्टडी, सोसाइटी एंड कल्चर, सभी एस्पेक्टों को उसमें देखा जाता है। और दूसरे शब्दों में देखने की कोशिश करें तो जो डिफरेंट एस्पेक्ट हैं समाज के, रादर पॉपुलेशन के डिफरेंट एस्पेक्ट हैं, उन सभी का अध्ययन इसमें किया जाता है। देन उसके बाद है प्रीडोमिनेंटली क्वांटिटेटिव इन नेचर। क्वांटिटेटिव मैंने ये जो संख्यात्मक है, ये संख्यात्मक है, ये गुणात्मक नहीं है। संख्यात्मक होने की वजह से जो भी डिस्क्रिप्शन, डिस्कशन, एक्सप्लेनेशन, चेंज इन साइज, चेंज इन स्ट्रक्चर, चेंज इन डिस्ट्रीब्यूशन, जो भी डेमोग्राफिक फैक्टर्स हमारे रहते हैं, चाहे फर्टिलिटी है, मोर्टिलिटी है, चाहे माइग्रेशन है, चाहे वो विवाह होना, मैरिज होना है, जो भी चीजें होंगी, उन सब का स्टैटिस्टिकल डाटा हमारे पास नंबर में रहता है, संख्या में रहेगा, संख्या में रहेगा, ना कि डिस्क्रिप्शन के फॉर्म में रहेगा। तो ये जो फैसिलिटेशन है क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए वो डेमोग्राफी के द्वारा ही दिया जाता है। और इसमें सारे के सारे प्रोसेसेस, चाहे जन्म है, चाहे मृत्यु है, चाहे विवाह है, चाहे वो डाइवोर्स है, चाहे वो रेजिडेंस है, वो सारा डाटा पंचायत लेवल से लेकर
पूरे कंट्री लेवल तक वो जो है अवेलेबल इसमें रहता है। मोर्टेलिटी को भी इसमें एनालाइज किया जाता है। तो इस तरह से ये एक किस्म का क्वांटिटेटिव रूप में ही इसका पूरा जो डाटा प्रीडोमिनेंटली क्वांटिटेटिव संख्या के रूप में इसको रखते हैं। देन मल्टी डिसिप्लिनरी नेचर है ये कोई स्पेसिफिक डिसिप्लिन नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एक कोई विशेष सब्जेक्ट वाला इसको पढ़ेगा या इसके ऊपर काम करेगा। ये मल्टी डिसिप्लिनरी है और इसमें और जितने भी ब्रांचेस ऑफ नॉलेज हैं, चाहे वो सोशियोलॉजी है, इकोनॉमिक्स है, हेल्थ साइंस है, चाहे वो क्या बोलते हैं गेरोंटोलॉजी है, चाहे वो ज्योग्राफी है, चाहे बायोलॉजी है, बिजनेस है, गवर्नमेंट मैनेजमेंट है, कोई भी जो है वो इसमें अध्ययन करते हैं, परंतु मोस्टली बायोलॉजी और सोशियोलॉजी पर आधारित है। बायोलॉजी और सोशियोलॉजी पर आधारित है और उसमें क्योंकि फर्टिलिटी की स्टडी होनी है, मोर्टेलिटी की स्टडी होनी है, एजिंग की स्टडी है, इकोनॉमिक्स की स्टडी है, ज्योग्राफी की स्टडी है और लेबर फोर्स कहाँ से क्या आई, क्या गई, माइग्रेशन क्या हुआ, वो सारे का सारा अध्ययन इसमें डेमोग्राफी में, सोशल डेमोग्राफी में किया जाता है। इसलिए इसका जो नेचर है दैट इज मल्टीडिसिप्लिनरी इन नेचर, मल्टीडिसिप्लिनरी। नंबर नेक्स्ट है एमर्जिंग एज ए क्रॉस डिसिप्लिनरी डिसिप्लिन। आज के समय में ये क्रॉस डिसिप्लिनरी एक डिसिप्लिन के रूप में भी उभरा है और उसमें क्रॉस डिसिप्लिनरी का मतलब क्या हो जाएगा कि सिंस पॉपुलेशन और डेमोग्राफी और सेंसस इज अफेक्टिंग डिफरेंट एस्पेक्ट ऑफ सोशल लाइफ, सामाजिक जीवन के विभिन्न विभिन्न पहलुओं को ये प्रभावित करता है। पहलू चाहे वो सामाजिक है, आर्थिक है, राजनीतिक है, धार्मिक है, सांस्कृतिक है, तो उसमें कोशिश ये की जाती है कि डेमोग्राफी का जहां तक एप्लीकेशन इसकी हो सकती है, अप्लाई हो सकता है, उसको हम करने की कोशिश करें और इस तरह से पूरा का पूरा हम इसको देखने की कोशिश करें। और जो इसमें कोशिश ये की जाती है कि सब कुछ डेमोग्राफी से डिटरमाइन ना हो, डेमोग्राफी की सबको सुनिश्चित ना करे और इसके अलग अलग जो पहलू हैं वो पर्टिकुलर डिसिप्लिन इसको रूप में लेके इसका अध्ययन करने की कोशिश करें। डेमोग्राफिक फैक्टर जो होते हैं, जो सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर भी के द्वारा भी वो ऑब्जर्व होते हैं या रादर डिटरमाइन होते हैं, तो वहां भी ये पूरा ख्याल रखा जाए कि किस तरह से उसको करना है। फॉर एग्जाम्पल, हम किसी भी डेमोग्राफिक फैक्ट को लेने की अगर कोशिश करें तो उसे अकेले उसको डिस्क्राइब नहीं कर सकते, उसके साथ और कई एस्पेक्ट हैं जो जुड़ते हैं और उन्हें सबसे पहले डिस्क्राइब करना होता है। इसलिए ये अक्रॉस द डिसिप्लिन इसलिए है और उसमें और जो डिसिप्लिन है वो भी एक दूसरे के साथ मिलकर उसको इंटीग्रेट करते हैं और मल्टीडिसिप्लिनरी टाइप में ये सब्जेक्ट जो है बनता है। देन एप्लीकेशन ओरिएंटेड डिसिप्लिन है ये। एप्लीकेशन ओरिएंटेड डिसिप्लिन का मतलब सिंपल शब्दों में क्या होता है, ये एप्लीकेबल है, रादर इसको अप्लाई किया जा सकता है। और अप्लाई कहाँ करेंगे कि जो भी इसकी वाइड एप्लीकेशन है इस इंटरडिसिप्लिनरी साइंस की, और इसका जो चाहे नेचर ऑफ इस सब्जेक्ट है, चाहे वो साइज है, चाहे स्ट्रक्चर है, चाहे वो फैक्टर अफेक्टिंग चेंज इन ह्यूमन पॉपुलेशन है, परंतु उसमें इंटेलेक्चुअल के इनपुट जो भी होंगे पब्लिक का इंटरेस्ट में, उन सब का प्रयोग जो उसमें किया जाता है। और पॉपुलेशन चेंजेस जो है वो इन्फ्लुएंस करते हैं हमारे पॉलिसी को, इन्फ्लुएंस करते हैं हमारे पब्लिक हेल्थ केयर सिस्टम को, इन्फ्लुएंस करते हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम को, इन्फ्लुएंस करते हैं हमारे इकोनॉमिक सिस्टम को, फैमिली को, प्लानिंग सर्विसेज को, एजुकेशन को, वेलफेयर को, हाउसिंग को, और जो भी सर्विस देने वाले सरकार की जितनी भी योजनाएं हैं उन सबको वो प्रभावित करते हैं। इसलिए गवर्नमेंट बजट भी इनके आधार पर बनता है। जब ये सारी चीजें इस तरह से रहेंगी तो डेमोग्राफिक चेंजेस का रादर बहुत ज्यादा क्लोज असर पड़ता है, क्लोज असर पड़ेगा प्लानिंग पे। तो इसलिए इसकी जो एप्लीकेबिलिटी है, जो एप्लीकेशन है सोशल डेमोग्राफी की, वो बहुत ज्यादा है। और ये सारी एनी इंडस्ट्री चाहे हाउसिंग इंडस्ट्री है, चाहे अर्बन डेवलपमेंट है, कोई भी है वो हाउस होल्ड कंजम्पशन को एक बहुत बढ़िया वेरिएबल मानती है अपनी किसी प्लानिंग में, अपनी किसी पॉलिसी में। बहुत कम शब्दों में हम कह सकते हैं कि उपरोक्त जो अभी हमने आपसे बात की उसके आधार पे बहुत कम शब्दों में ये कहा जा सकता है कि डेमोग्राफी जो है एक ये साइंस है और ये डेफिनेटली कई जो लोग हैं इसे एक जनरल बॉडी ऑफ नॉलेज कहते हैं, सिस्टमैटिक नॉलेज कहते हैं रादर, और जिसे कि ऑब्जर्वेशन से और एक्सपेरिमेंटेशन से जिससे सिद्ध किया जा सकता है।
It is a body of generalization, principle, theories of law, and which trace relationship between cause and effect. Cause क्या है, उसका effect क्या है, उस relationship को भी trace करने में capable है. और इस तरह से any discipline of science which must have this scientific method that should be followed, और इसको हम देखने की कोशिश करें तो undoubtedly ये जो डेमोग्राफी है वो साइंस है. क्यों बोला? क्योंकि ये सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, इसके अपने नियम हैं, और इसके नियम जो हैं वो टेस्टेड हैं, ऑब्जर्व्ड हैं, वो एक्सपेरिमेंटेशन पर बेस्ड हैं, और ये कैपेबल टू मेक प्रेडिक्शन है, और ये सेल्फ करेक्टिव भी है, और इसकी जो यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी भी है, जो लॉज इसके द्वारा बनते हैं, जो अंडरस्टैंडिंग यहाँ डेवलप होती है. इस तरह से जो डेमोग्राफी प्रोसेसेस हैं, डेमोग्राफी प्रोसेसेस हैं, वो अनडाउटली दे आर जस्ट रिलेटेड विद सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, और जिसमें कि सिस्टमैटिक मैनर में सभी के सभी डेमोग्राफिक प्रोसेसेस का इसमें अध्ययन किया जाता है, और इसकी अपनी थ्योरीज हैं. जैसे आगे चल के हम सेकेंड यूनिट में पढ़ेंगे, माल्थस की थ्योरी है पॉपुलेशन की, उसके बाद डेमोग्राफिक ट्रांजैक्शन की थ्योरी है, और उसके बाद ऑप्टिमम पॉपुलेशन की थ्योरी है. कई थ्योरीज हैं जो कि इसकी अपनी हैं. और साथ में एक चीज और है कि डेमोग्राफी जो है वो आज के टाइम में इन थ्योरीज के बेस पे इट इज केपेबल टू मेक एनी टाइप ऑफ प्रेडिक्शन. और जब प्रेडिक्शन करने से पहले एक पॉजिटिव रिलेशनशिप को एस्टेब्लिश करने में केपेबल है. कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप इसमें है, और इसकी वजह से any prediction can be made, any change which may be taken place in coming time on the basis of past that can be predicted. तो साथ में एक और क्या है कि डेमोग्राफी सेल्फ करेक्टिव इन नेचर है. कोई अगर गलत चीज ऐसी हो जाए तो अगली सेंसेस में उसको हम ठीक कर लेते हैं, रादर जो एप्लीकेबल नहीं हुआ उसको डिलीट कर देते हैं, और दूसरे को अगली सेंसेस में उसको हम ठीक कर लेते हैं. कहने का अर्थ ये हो गया कि जो भी इसकी थ्योरीज बने हुए हैं, जो लॉ बने हुए हैं, उसकी यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी भी है, और उस यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी की वजह से सारे दुनिया की जितनी कंट्रीज हैं उसमें ये इसकी थ्योरियां यूनिवर्सली एप्लीकेबल हैं. तो इन व्यू ऑफ ऑल दिस डिस्क्रिप्शन वी कैन डेफिनेटली से डेमोग्राफी इज अ साइंस which deals with population systematically and mathematically. So there is no doubt to call it a science. तो इसके साथ ही अभी इसके 3 एस्पेक्ट होते हैं जिसको हम बार बार हम डिस्कस कर चुके हैं. एस्पेक्ट अगर आपसे पूछे जाएं तो 3 है इसके. एक साइज होता है, एक साइज, एक कंपोजिशन, और तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन. इस साइज ऑफ पॉपुलेशन में किस तरह के लोग कहाँ रहते हैं वो उसमें आता है, और किस तरह के चेंजेस उस जगह पे हुए हैं. साइज में ना आकार क्या है पॉपुलेशन का, किस तरह के चेंजेस हुए हैं एजुकेशन में, चाहे वो मेडिकल सर्विसेज में, लेजिस्लेचर में, उसका प्लानिंग में, पॉलिसी मेकर में, सोशल साइंटिस्ट जो है उसके ऊपर ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करता है. दूसरा कंपोजिशन है. कंपोजिशन का मतलब सिंपल शब्द में होता है ऑल मेजरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पीपल. कंपोजिशन मैंने स्ट्रक्चर क्या है उसका, ऑल measurable population characteristics of people, एज वाइज, सेक्स वाइज, उसमें सारा का सारा देखा जाता है. और जो कंपोजिशन है दैट इफेक्ट डेमोग्राफिक प्रोसेसेस को पूरी तरह से ये प्रभावित करते हैं. और उसमें डेमोग्राफिक प्रोसेसेस आपको पता ही है कौन कौन सी होती हैं. फर्टिलिटी, मोर्टिलिटी, माइग्रेशन, 3 मुख्य हैं, और जो कि सिलेबस में भी हम देख रहे हैं उनको. तो ये उनको भी ये प्रभावित, कंपोजिशन और पॉपुलेशन को प्रभावित करते हैं. लास्ट वन है इसका डिस्ट्रीब्यूशन है. डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या हो गया कि साइज और कंपोजिशन के बाद डिस्ट्रीब्यूशन की बारी आती है. तो पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है कि हाउ आर द पीपल डिस्ट्रीब्यूटेड एंड व्हाट इज द नेचर ऑफ चेंजेस दैट इज टेकिंग प्लेस इन पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन. पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन के समय जैसे अर्बन एरिया में लोग ज्यादा हैं, और जो रूरल होता है उसमें कम होते हैं. रूरल भी जो गांव में दूर होगा वहां लोग आबादी कम होगी, जो शहर के नजदीक होगा सो कॉल्ड सिटी या छोटे छोटे जो नगर बन रहे हैं उसके करीब जो होगा वहां आबादी ज्यादा होती है. उसकी कंपोजिशन भी ज्यादा है. जहाँ खेती होती है वहां पॉपुलेशन कम है, जहाँ नॉन फार्मिंग एरिया है वहां पॉपुलेशन ज्यादा होती है. तो इस तरह से चेंज इन पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन
that may cause cumulative impact of differences in mortality, birth rate and net migration rate also. मोर्टलिटी में अभी अगर शहर में होंगे तो इलाज महंगे से महंगे इलाज किया जा सकता है, बढ़िया से बढ़िया इलाज जो है वो संभव किया जा सकता है, परंतु अगर गांव में कहीं है तो वहां फिर वो इलाज की सुविधा जो है वो अवेलेबल नहीं होती है। तो इस तरह से ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो प्रभावित करते हैं। और बहुत कम शब्दों में हम ये कह सकते हैं, थॉमसन और ल्यूस के शब्दों में, कि अगर कोई व्यक्ति जो है दुनिया में जो पॉपुलेशन है वो लार्ज कंटिनेंट्स के हिसाब से, दुनिया में रीजन के हिसाब से, कंट्रीज के हिसाब से अलग अलग तरह से पॉपुलेशन सारी दुनिया की डिवाइडेड है, और उसमें एक जगह स्थान विशेष पर रहने वाले लोगों में अगर पॉपुलेशन की दृष्टि से कोई चेंज आता है तो डेफिनेटली इट मे हैव सम detrimental impact politically, economically, as well as socially, and that there may be impact on consumption pattern as well as lifestyle, as well as anything which is necessary for the survival. चाहे वो खाना खाना है, चाहे वो घर की बात है, चाहे वो कपड़ा लता है, चाहे वो गाड़ी है, कुछ भी एनीथिंग, उसका कहीं ना कहीं डिट्रीमेंटल इम्पैक्ट उसका आता है। और उसको अगर हम थोड़ा सा और देखने की कोशिश करें, बहुत कम शब्दों में लेके आए, तो ये जो पॉपुलेशन को समझने के लिए नेशनली हमें मोर्टलिटी और माइग्रेशन को समझना बहुत बहुत जरूरी है, और इंटरनेशनली उसका क्या इम्पैक्ट जाता है, गांव के लेवल से उसका क्या इम्पैक्ट जाता है, वो सारा का सारा हमें उसको समझना बहुत जरूरी है, उसको देखना बहुत बहुत जरूरी है। तो बहुत कम शब्दों में एक आध लाइन में कहने की कोशिश करें तो यही होगा कि जो पॉपुलेशन है अनडाउटली इट इज सोशली सिग्निफिकेंट, and with social significance statistically and mathematically, how we calculate any calculation or any aspect of this population. An aspect by, I mean, it may be fertility, it may be mortality, it may be migration, it may be marriage, it may be anything which is related to the calculation of people that can be considered while talking about this aspect of the social demography as well as this nature of social demography. So it's very important to note, undoubtedly it is a science, such a beautiful science which deals with numbers of people who are just living at a place, at a particular place. The place may be urban setting, the place may be rural setting, the place may be semi-urban setting, semi-rural setting, or anything. It could be what the number of people who are just being calculated by this, following this method systematically and mathematically. That is of very very importance. And this data created by studying any population being used in planning, as well as for many welfare activities by the government as well as other sectors of the country. And for anything rather, by what I mean, for any planning we need such data, and which is to be collected with utmost care, scientifically, mathematically, and statistically. If we remain success just to procure such types of data in this format, definitely it will help us a lot, help policymakers a lot, help leaders a lot, and help people a lot to just make their life most wonderful, happening and happy, and to make their way of life, to make their anything sustainable, so that in coming time they can do everything. With this इसको हम यहीं खत्म करेंगे, और कल जो हमारे पास जो रहेगा करंट ट्रेंड्स इन सोशल डेमोग्राफी है, उसको हम देखेंगे, और उसको हम जो है खत्म करके फिर अगले चैप्टर की ओर हम बढ़ेंगे। And the chapter will be scope and subject matter, and importance of social demography. उसकी ओर हम कल बढ़ेंगे। तो कल तक के लिए आज यहीं इसको खत्म करते हैं। कल तक की इजाजत, और कल फिर हम मिलेंगे। थैंक यू।